दोस्तों ये है अपना रेंज रोवर का लॉक, डोर लॉक, और हम इसको निकालने वाले हैं इसकी बैरल। तो सबसे पहले हम इसको पिन को बाहर करेंगे। ये कर लिया हमने पिन बाहर, दूसरी साइड की भी करेंगे। ये इसमें लॉक होता है जो बैरल को रोक के रखता है। अपने दोनों पिन भी निकल, ठीक है भैया। और ये अपना आ गया, इजीली बाहर आ जाता है बाहर। ओके। ये ऐसे था, अपनी गोली यहाँ पे जाएगी इसके खांचे के सामने, छोड़ देते हैं यहाँ पे। और अपना अभी ये निकालेंगे हम लोग, और इसकी माइक वो भी आया, मसला नहीं है। ये गोली अपनी यहाँ रहती है, यहाँ पे रहती है गोली। अभी हम इसको लोग ऐसे निकाल लेंगे। ये इसको हटाने के बाद ये पूरा बैरल आसानी से बाहर आ जाएगा। अभी लॉक खुद कर रहा था। अभी मैं इसमें चाबी डालूँगा कटी हुई। देखिए अपना इसका लॉक रहता है यहाँ पे, कटी हुई चाबी डाल के बैरियल बाहर। इसकी प्लास्टिक जो है इसको हटा के आराम से बाहर आ जाएगा। उसके बाद हम फिर इसकी जो लीवर्स की जो रीडिंग होती है, नंबर, उसकी रीडिंग करेंगे। ये हमने निकाल लिया है। तो दोस्तों ये चाबी का होल है, मैंने ये बारी बारी से निकाले हैं, ऐसे यहाँ से इस लाइन से। और ये अपना है 15, 3, 2, 14, 12, 4, 2, 11, 13, 2। इन पे लीवरों के नंबर हैं। चलिए देखते हैं। 15 का क्या लेते हैं, 15 का 5 लेके देख लेते हैं। फिर 3, 2, 14। तो ये अपना फाइंड बिटिंग में आ रहा है। वैसे अभी हम सैंपल देखते हैं बना के। ये हमने बनाया 15 का 5, 3 का 3, 2 का 2, 14 का 4, 12 का 2, 4 का 4, 2 का 2, 11 का 1 और 13 का 3 और 2 का 2। और हमने कटिंग की फाइंड बिटिंग करके। फाइंड बीटिंग में अपना कोड आ रहा था और ये अपनी एक्यूरेट चाबी बन के तैयार हो गई है। 15 का 5, आप बस ये ध्यान रखना, 12 ये का 2। अपना जो भी बड़े लीवर है 15, 14, 13, 12, बस उनको ऐसे ही रखना है 5, 3, 2, क्योंकि इसमें ज़्यादा लीवर नहीं है। और ये हम इसको फिक्स कर रहे हैं। अंदर ही तो रहा है ना।
सिंपल है, अच्छा। बहुत सिंपल। ये लेक्सस से भी सिंपल है। लेक्सस का तो पता ना। हाँ हाँ, पर तो मैं ही से, लेकिन वो बोर्ड वाला आ जाएगा। हमारी चोट फोकस नहीं हो रहा। कैमरा मैन फोकस करो। कैमरा मैन फोकस करो। क्या कर रहे हैं? यहाँ पे हमने घुमा दिया है, अब ये दोनों साइड घूम रहा है। ओके, कैमरा मैन का नाम भी थोड़ा टाइट था, इसको पकड़ से हमें टाइट चलाना था। ओके, कितना का? 20 25 25 की है। इसका कवर